दोस्तों, अगर आप लोगों का भी मोबाइल काफी ज्यादा पुराना हो गया है, जिसके कारण आपके मोबाइल का जो साउंड है वो बिल्कुल ही कम हो गया है, अपने मोबाइल के अंदर कोई भी ऑडियो या वीडियो देखते हैं या फिर सुनते हैं तो काफी ज्यादा दिक्कतें आ रहा है, तो आप थोड़ा टाइम निकाल कर मेरे इस वीडियो को देख लीजिएगा। आप बहुत ही आसानी से अपने मोबाइल के जो साउंड है ना उसको बढ़ा पाइएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर नए तो आप सबसे पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इस चैनल पर इसी तरह का टेक्निकल वीडियो लेकर आते रहता हूं। और साथ ही साथ इस वीडियो को भी दबा के लाइक कीजिएगा, क्योंकि एक वीडियो बनाने के लिए काफी ज्यादा मेहनत करना पड़ता है, तब जाकर आप लोगों के लिए एक वीडियो बनकर तैयार होता है। तो चलिए दोस्तों, अब चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, अपने मोबाइल के साउंड को बढ़ाने के लिए सिंपली क्या करना होगा, अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से एक छोटा सा एप्लीकेशन अपने मोबाइल के अंदर इंस्टॉल करना होगा। तो चलिए अपने मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर हम लोग को सिंपली सर्च कर देना है साउंड बूस्टर। जैसे ही साउंड बूस्टर लिखकर सर्च करेंगे तो हम लोग के सामने यहाँ पर बहुत सारे एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। तो हम लोग क्या करना है, वो वॉल्यूम बूस्टर वाले इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल के अंदर इंस्टॉल करना है, क्योंकि इसी एप्लीकेशन के थ्रू हम अपने मोबाइल के साउंड को काफी ज्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। अगर इस एप्लीकेशन की रेटिंग का बात करें तो इसको 4.2 का रेटिंग मिला हुआ है और इसको 50 लोगों ने डाउनलोड भी किए हुआ है। तो अब ये एप्लीकेशन मेरे मोबाइल के अंदर इंस्टॉल हो रहा है, तो यहाँ पर हम लोगों को थोड़ा देर वेट कर लेना होगा। अब दोस्तों, ये एप्लीकेशन मेरे मोबाइल के अंदर इंस्टॉल हो चुका है। चलिए ओपन पर क्लिक करते हैं। जैसे ही ओपन पर क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पर अलाउ परमिशन देना होगा। तो चलिए अलाउ परमिशन दे देते हैं। अलाउ परमिशन देने के बाद हम लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे ऊपर वॉल्यूम 71% देखने को मिल जाएगा, जो अभी बढ़ा हुआ है। और यहाँ पर बूस्ट है जो 24% है। ये आप जैसे जैसे इंक्रीज कीजिएगा ना तो आपके मोबाइल का जो साउंड है ना वो बढ़ता चला जाएगा। तो चलिए सबसे पहले मैं अपने मोबाइल के साउंड को आप लोगों को चेक कराते हैं, इसके बाद आगे बताएंगे। अब चलिए साउंड को बढ़ाकर आप लोगों को दिखाते हैं कि कितना ज्यादा साउंड इंक्रीज होता है। चलिए और ज्यादा इंक्रीज करते हैं और देखते हैं कि कितना ज्यादा साउंड निकलता है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे जैसे यहाँ पर हम बूस्ट बढ़ाते चले जाते हैं वैसे वैसे मेरे मोबाइल का जो साउंड है ना वो बढ़ता चला जा रहा है। तो ये आप लोग अपने हिसाब से देख लीजिएगा। ज्यादा साउंड कीजिएगा ना तो हो सकता है आपका स्पीकर भी फट सकता है। तो आप अपने हिसाब से साउंड को इंक्रीज कीजिएगा। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल के साउंड को काफी ज्यादा बढ़ा सकते हैं। आई होप दोस्तों कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर कर दीजिएगा, ताकि वो भी इस ट्रिक को सीख सके और अपने मोबाइल के साउंड को बढ़ा सके। फिर से मिलेंगे नए टेक्निकल वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।